अगर आपके कानों में आवाज सी आपको लगती है, इस टाइप की आवाज आपको रेगुलर आपको कान में या सर में सुनाई देती है, तो इसको हम लोग कहते हैं टिनिटस। करना क्या है इसके लिए? सबसे पहले तो आपको अपनी डाइट सही करनी है। आयुर्वेद कहता है ये वात का इशू है, यानी कि हवा, हम इसको कह सकते हैं। वात को पेसिफाई यानी कि नॉर्मल करने वाली आपको डाइट फॉलो करनी होगी। वाता पेसिफाइंग डाइट आपको नेट पर मिल जाएगी। अगर आपको हार्ड रहेगा तो जो मेरी वेबसाइट है vherbal.in, वहां पर है वाता पेसिफाइंग डाइट। अब बढ़ते हैं दूसरी रेमेडी के लिए। इसमें क्या करना है, आपको मसाज करना है आपकी मेस्टरॉइड बोन को, जो ये आपके कान के पीछे होती है, जैसा आप चित्र में देख सकते हैं। यहां पर आपको क्या करना है कि जो तिल का तेल होता है उसको थोड़ा सा गर्म कर लीजिए। तो उस गर्म तेल से, लाइट गर्म है, उससे आपको ये जो मेस्टरॉइड बोन है वहां पर अच्छी तरह से मसाज करनी है। और इसको आपको करना है दिन में 2 बार, सुबह और शाम। फिर आपको एक और चीज करनी है, वो क्या है कि ये जो उंगली है, इससे आप जो आपका ये है, इसको आप बंद करोगे दोनों कानों में। ऐसे आप देख पा रहे होंगे, ये वाला जो पार्ट है, ये इसको आप बंद करेंगे और थोड़ा सा प्रेस करके फिर छोड़ेंगे। तो आपके जो कान है उसमें एक पॉपिंग साउंड होगी, ऐसे ऐसे करके आवाज होगी। तो इसको आपको 10 से 15 बार करना है। अब बात करते हैं आयुर्वेदिक सप्लीमेंट की, जो इसमें हेल्प कर सकता है। तो एक आयुर्वेदिक दवाई होती है जिसको कहते हैं योग राज गुग्गुल। आसानी से मिल जाता है इंटरनेट पर, आसपास जो आयुर्वेद की दुकान है उसमें आपको मिल जाएगा। कोई भी आयुर्वेदिक स्टोर है वहां मिल जाएगा। योग राज गुग्गुल उनसे मांगना है। 3 टैबलेट सुबह, 3 टैबलेट शाम को खाने के बाद खानी है। अब जो लास्ट रिकमेंडेशन है वो है कानों में बिल्व तेल डालने की। ये कानों के लिए ही बना हुआ तेल है। तो इस तेल को भी आप कान में डालिए। हफ्ते में 3 बार आप इसको डाल सकते हैं कानों में। ये भी जो अंदर जो वात बढ़ी हुई है उसको बैलेंस करने में हेल्प करता है। हाँ, अगर आपको अंदर पैथोलॉजी है, कोई इन्फेक्शन है या एयर ड्रम में अंदर कोई छेद है, तो आप इसको नहीं डालेंगे। अगर सब नॉर्मल है तो हाँ, आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं।